ये है कोयल जो दूसरे पक्षियों के घोंसले में अपने अंडे रखती है, क्योंकि ये इतनी आलसी होती है कि अपने बच्चों के लिए घोंसला बनाने, अंडे सहने और भोजन देने में अपनी ऊर्जा वेस्ट नहीं करती है, बल्कि अपने बच्चों की परवरिश का बोझ दूसरे पक्षियों पर डाल देती है। लेकिन ये बड़ी चालाकी से उन चिड़िया के घोंसले में अपने अंडे रखती है, जो इसके अंडे से काफी मिलते जुलते हो, ताकि चिड़िया को शक ना हो। लेकिन असली धोखा तो तब शुरू होता है जब कोयल के अंडे से चूजा बाहर आता है, तो वह घोंसले में रखे दूसरे अंडों को नीचे गिरा देता है, ताकि सारा खाना उसे अकेले मिल सके और मासूम चिड़िया उसे अपना समझकर उसका पालन पोषण करके उसे बद्धा करती है। हालांकि कुछ चिड़िया कोयल की इस चाल को समझ लेते हैं और उसके अंडे को घोंसले से